أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم میں یہاں موجود تم سبھی مذاہب سے تعلق رکھنے والے اور ہمارے علماء کرام اور جو جو شخصیت یہاں موجود ہیں قابل احترام شخصیت میڈیا کے دوستوں اور یہاں پر موجود تمام ہی سامعین کو السلام علیکم آج کی اس دعائیہ تقریب کا جو انعقاد ہے یہ ایک تو میں آپ سب کا تہ دل سے اس لیے بھی شکریہ ادا کرتا ہوں کہ یہ ایک دن کے شارٹ نوٹس کے اوپر کیا گیا جبکہ مفتی منیب الرحمان صاحب لاہور میں تھے اور تقی عثمانی صاحب سے بھی میری بات ہوئی شاید وہ کچھ دیر میں ہمارے ساتھ شامل ہو جائیں لیکن ایک دن کے نوٹس پر آپ سبھی لوگ آ گئے تو میں تہے دل سے آپ سب کا شکریہ بھی ادا کرتا ہوں اتنی جلدی اور ہنگامی طور پہ اس تقریب کو رکھنے کا جو بنیادی مقصد تھا وہ آج کے جو حالات ہیں جو کہ آپ سب کو خاص طور پہ پچھلے 3 دنوں میں اور معیشت کے حوالے سے کئی مہینوں سے نظر آ رہے ہیں جو 3 دن میں اس پاکستان میں ہوا ہے میرے خیال سے آپ سبھی نے اپنی اس 75 سالہ اور 60 سالہ اور 40 سالہ تاریخ میں اس سے پہلے اس قسم کے حالات میں نہیں سمجھتا کہ آپ سب میں نے کہیں دیکھے ہوں گے یا سنے بھی ہوں گے ہم سب پاکستان سے ہیں اور پاکستان کا وجود ہے تو ہم سب ہیں یہ کوئی بھی اقلیت ہو کوئی بھی برادری ہو کوئی بھی مذاہب ہو اس بات پر تو سبھی کا اتفاق ہے کہ ہم سب پاکستان سے ہیں لیکن اگر پاکستان کا وجود خطرے میں پڑ جائے اور ایسے حالات نظر آ رہے ہوں کہ ایسا لگے کہ یا تو پھر یہ ملک فرد واحد کے حوالے کر دیا جائے اور وہی فیصلے کرے لیکن یہ ایک پاکستان ہے اور پچھلے 75 سالوں سے اور کئی دہائیوں سے اس ملک کو سب مل جل کے ہی چلا رہے ہیں اور یہ سب آپ سب کے سامنے آیا ہے اور اس میں جو 4 اکائیوں کا لفظ کہا جاتا ہے پاکستان کو چلانے میں کہ ہر ایک کا اپنا اپنا ایک رول ہے ہم کہتے ہیں میڈیا کا بھی ایک رول ہے عدلیہ کا بھی ایک رول ہے پولیٹیشنز کا بھی رول ہے ایگزیکٹو ہے اور فوج پاکستان کا رول آپ سب کے سامنے ہے اور یہاں پر آج اس دعائیہ تقریب کا جو انعقاد تھا وہ غیر سیاسی رکھا گیا یہاں پر کسی کو ہم نے ڈیفینڈ کرنے کے لیے اس دعائیہ تقریب کا اہتمام نہیں کیا کیونکہ غلطیاں تو ہم سبھی سے ہوئی ہیں اور شاید انہی غلطیوں کی وجہ سے آج ہم سب یہاں کھڑے ہیں لیکن پاکستان کا جو میسج ہے پازیٹیو پاکستان کا میسج وہ شاید کہیں راستے میں رک گیا ہے آج جو اوورسیز پاکستانیز ہیں وہ ہم سے زیادہ پریشان ہیں وہ بھی یہ سوچ رہے ہیں کہ یہ وطن کیسے چلے گا اس ملک میں ہو کیا رہا ہے مطلب آپ یہ دیکھیں کہ اس سے بڑا ثانیہ کیا ہو سکتا ہے کہ لاہور میں جو قائد اعظم محمد علی جناح جو فاؤنڈر آف پاکستان ہیں ان کی ریزیڈنسی جلا دی گئی ایک ایمبولینس سے مریضوں کو اتار کے اس ایمبولینس کو جلا دیا گیا عوام کو ملی ہوئی جو سہولت تھی بسز کی صورت میں اس کو بھی جلا دیا مطلب یہ ایسے حالات ہیں کہ جس میں اگر یہ دیکھا جائے تو کسی کو بخشا نہیں گیا
चाहे एम्बुलेंस हो, बस सर्विस हो, कायदे आज़म की रेजिडेंसी हो, या लाहौर में अफवाजे पाकिस्तान का जो कोर कमांडर हाउस है उसे भी जला दिया गया। अच्छा, अब ये ऐसे हालात हैं कि ये हो तो गए, लेकिन इसका इम्पैक्ट इस वक्त इन हालात में, जबकि पाकिस्तान की मईशत वैसे ही बदहाली का शिकार है, IMF आपको पैसे दे नहीं रहा, CPEC का मंसूबा बैरूनी ताकतें चाहती हैं ना हो, तो मैं ये चाहता था कि ऐसे हालात में यहाँ हम सब मिलजुल कर बैठे और एक मैसेज जो पाकिस्तान के लिए हो, वो एक ही तरह का मैसेज जाए, चाहे वो मस्जिदों से जाए, चाहे वो गुरुद्वारों से जाए, मंदिरों से जाए, या आपके जो चर्चेज़ हैं वहाँ से जाए, चाहे आगा खानी कम्युनिटी हो, चाहे बोरा कम्युनिटी हो, चाहे अलितशी हो, हम सब पाकिस्तान के लिए अपने अपने जो इदारे हैं, अपनी अपनी जो मजाहिब हैं, वहाँ से कम अज़ कम हम एक पाकिस्तान और पॉजिटिव पाकिस्तान की बात करें। बहसियत गवर्नर सिंह, आप यकीन जाने जब से मुझे इस मनसब पर अल्लाह ने बिठाया है, मैं तो ये चाहता हूँ कि सब मिलजुल कर मोहब्बत और प्यार से अमन का गहवारा बनाएं इस मुल्क को, सियासत से बालातर होकर, किसी अजाइम से बालातर होकर, कारोबार और सियासत से बालातर होकर इस पाकिस्तान का सोचें। और आज यहाँ सभी को बुलाने का, मदु करने का मकसद यही था कि हम अपनी अपनी तजावीज़ दें कि इस वक्त पाकिस्तान जिस दोहराए पे खड़ा है वहाँ क्या होना चाहिए। मतलब आज से पहले तो ये होता था कि जब हम किसी मुश्किल हालात में फंसते थे तो कोर्टें कोई फ़ैसला कर देती थी और पॉजिटिव होता था, एक तरफ लग जाती थी सियासत भी, या कहीं नज़रें होती थी कि वहाँ से कोई फ़ैसले अच्छे आ जाएंगे, बैलेंस होगा, तवाज़ुन होगा। 75 सालों में पाकिस्तान में तवाज़ुन तो था, मतलब कोई ना कोई एक फ़ैसला होने के बाद कम से कम 3-4 साल पाकिस्तान एक सिमत में चलता था, लेकिन आज अगर आप देखें तो कोई इदारा भी अपनी इज्जत को महफूज नहीं रख सका। आप अगर अदलिया की बात देखें तो उन पर भी सवाल उठ रहे हैं और सोशल मीडिया पर उठ रहे हैं, जो कि नहीं उठने चाहिए। अदलिया एक ऐसा मोहतरम इदारा है इस मुल्क का, जो हमारे मुल्क के आईन की हिफाजत करता है। अगर मेरी अदलिया के जजों पर कोई सवाल उठाएगा तो मुझे तो नहीं अच्छा लगेगा, और किसी भी पाकिस्तानी को ये अच्छा नहीं लगेगा कि एक ऐसा इदारा जिस पर हम एतमाद करते हैं, जिससे हम फैसले लेते हैं, जिसके फैसलों को हम मानते हैं, आज सोशल मीडिया पर या सियासतदानों की तरफ से अदलिया पर भी सवाल उठे। और आज हमारे मुल्क में जो सियासतदान हैं, जो वोट लेकर आते हैं, जिनको वोट की इज्जत और एहतराम इसलिए करना होता है कि लोग उनको मुंतखब करते हैं, आज वो भी एक दूसरे के दस्ते ग्रेबा हैं और सभी एक दूसरे को मुख्तलिफ अंदाज से, गालम गलोच से, मुख्तलिफ अल्फाजों और नामों से सोशल मीडिया की जीनत बना रहे हैं। और इन सब चीज़ों से अगर आप देखा जाए तो जो ताजिर बिरादरी है, जो इंडस्ट्रियलिस्ट हैं, जो आपके पाकिस्तान से बाहर बैठे हैं या पाकिस्तान के अंदर हैं, वो भी परेशान है, क्योंकि माशी हालात ऐसे हैं कि आपको डॉलर नहीं मिल रहा, 300 रुपए का डॉलर हो गया है, लोगों को पानी, गैस, बिजली भी नहीं मिल रहा, रोज़गार के मौके कम होते जा रहे हैं, और जो इंडस्ट्रीज़ लगी थी जो इम्पोर्ट से रिलेटेड हैं वो बंद होती जा रही हैं, लोग ले ऑफ हो रहे हैं। तो हमें तो जो हमारे बड़े, जिनको हम कहते हैं फेडरल के नुमाइंदे या जो चारों इकाइयाँ हैं, उनको इसी तरह से एक टेबल पर बैठ कर ऐसा कोई हल निकालना चाहिए था इस वक्त कि वो हम अपने उस फ्यूचर को और अपने अपने उन बच्चों के मुस्तकबिल की बात सोचते कि उनका क्या होगा।
अच्छा, अब अगर हम सारी बातों को डिस्कस कर रहे हैं तो ये तो 75 सालों से चली रही थी। मिसाल के तौर पर मईशत ख़राब है, कई सालों से ख़राब है, हर बार कहा जाता है कि अल्लाह ना करे पाकिस्तान डिफ़ॉल्ट कर जाएगा। बहुत कई सालों से सियासतदान भी एक दूसरे पर सवालात उठाते हैं, एक दूसरे के दस्ते ग्रेबा होते हैं, वो भी चल ही रहा था। इसी तरह से बहुत सारे ऐसे मसाइल हैं जो चलते रहे, बनते रहे, संवरते रहे, बिगड़ते रहे, लेकिन एक ऐसा इदारा जो अब तक जिसने कई दहाइयों से मुख्तलिफ ममालिक बैरूनी ताकतें जो पाकिस्तान को इस्तकाम की सूरत में नहीं देखना चाहती थी, पाकिस्तान को एटमी ताकत नहीं देखना चाहती थी, जो ये चाहती थी कि सी पैक का जो पूरा प्रोजेक्ट है वो कामयाब ना हो, उन सबको आज तक जिस ताकत ने मुंह दे के रखा, जिसकी वजह से हम और आप सुकून की नींद सोते थे, जो अपनी ईदें, अपनी नींदें और अपनी रातें हमारे लिए जाग कर परेशान हाल रहते थे, जिसे हम अपने मुल्क की फोर्सेस कहते हैं, जिसे हम अफवाजे पाकिस्तान भी कहते हैं, आज आप देखें उसको भी नहीं छोड़ा गया, मतलब ये एंड हो गया आज। और आज अफवाजे पाकिस्तान के लिए जिस तरह ग़यारे देर में दूसरे ममालिक के अंदर हमारे ही कम्युनिटी को जमा करके नारे लगवाए गए, जिस तरह कोर कमांडर हाउस को जलाया गया, जिस तरह उनके लिए नारे लगवाए गए, तो अब क्या बचा हमारे पास? जो सालमियत और पाकिस्तान की इकाइयों को एक रखने की ज़ामिन हमारी तीनों फोर्सेस, आज उन पर भी उंगलियां और कीचड़ उछाला जा रहा है। और वजह क्या है? वजह यही है कि इक्तदार से निकाल दिया, और वजह यही है कि कोई इक्तदार में रहना चाहता है और कोई इक्तदार से निकलवाना चाहता है। लेकिन ये सारे लोग अगर किसी एक चीज को नहीं सोच रहे तो वो है पाकिस्तान। और ये सब कुछ जो पिछले 6 दिनों में हो रहा और इससे पहले होता रहा है, मैं इसलिए अपने पड़ोसी मुल्क का नाम लेता हूँ क्योंकि हमारा मुकाबला उसी से रहा और वहीं के मीडिया ने सबको, इस सब बातों को सबसे ज़्यादा उछाला, और वो हमारा पड़ोसी मुल्क भारत है। और इस तरह से उछाला कि मजाक बना दिया हमारे कोर कमांडर हाउस से जो यूनिफॉर्म निकली उसको किसी शख्स ने पहन के दिखाया, उस पर मीम्स बन गए, वहाँ सोशल मीडिया पे उसको उछाला जा रहा है, कोई टमाटर लेके जा रहा है, मतलब ये सब क्या है? और आज हम सब इन सब चीज़ों को होता देख रहे हैं। और मैं समझता हूँ कि आज इस टेबल पर जितने लोग बैठे हैं उन सबको अल्लाह ताला ने कुछ ना कुछ मकाम दिया हुआ है, और सभी की बहुत सारे लोग सुनने वाले हैं, और आप सभी लोग इसी वतन में रहते हैं, इसी शहर में रहते हैं, आपके बच्चे इसी शहर के स्कूलों में पढ़ते हैं, आपकी माएँ बहनें बेटियां इसी शहर के बाज़ारों में जाती हैं, शॉपिंग करती हैं, तो ये शहर, ये मुल्क गरीब तो हो ही रहा था, अब बेइज्जत भी हो गया है, आपने अपनी इज्जत भी सरेआम चौक पर रख दी है। आप यकीन जानिए, मैं तो अभी 2 दिन पहले बाहर से आया हूँ, अमेरिका के दौरे पे था, वापसी पे मैं इस्तांबुल रुका एक दिन, और रिसेप्शन के ऊपर जब मैं चेक इन कर रहा था तो वहाँ जो मैनेजर था इस्तांबुली तुर्किया का बंदा, बखुदा उसने मुझे, मैं कई सालों से जा रहा हूँ, उसने कभी मुझसे ये नहीं कहा था कि इज एवरीथिंग इज़ ऑल राइट, इज समथिंग इन हैपेंड इन पाकिस्तान, व्हाट इज़ हैपनिंग, वी आर वरीड। मतलब आप ये देखें कि एक गैर मुल्की नुमाइंदा पाकिस्तान से डरा हुआ था, खौफ में था, कह रहा था क्या हो रहा है, क्या होगा। तो अब ऐसे हालात में इसका नुकसान ये होगा कि जब एक ऐसा शख्स जिसका पाकिस्तान से डायरेक्टली कोई वास्ता नहीं है, अगर उसको भी इन 3 दिनों में पाकिस्तान का पता चल गया,
तो अब आप ये भूल जाएं कि अगले 2-5 साल पाकिस्तान में कोई $1 की भी इन्वेस्टमेंट नहीं कराए, क्योंकि कोई बेवकूफ़ थोड़ी है कि आपके मुल्क में वो आपकी बसें चलते हुए देख रहा हो। आपके किसी भी मुल्क में जो सबसे ज़्यादा मजबूत चीज़ उस मुल्क की अफवाज पाकिस्तान होती है, जो आपको ये गारंटी देती है कि आप आएँ आपके लिए कोई मसाइल नहीं होंगे, उनके आप हाउसेस जला दें और फिर आप कहेंगे ये कुछ भी नहीं हुआ, ये बस एक ऐसी बात थी, एक रद्दमन था। मैं ये समझता हूँ कि ये एक सोची समझी साजिश के तहत पाकिस्तान को एक कोने में लेकर जाया जा रहा है और इसके अजाइम और मजाइम कुछ और हैं, और ये हमें गौर व फिक्र करना है। और आज मैं समझता हूँ कि जो भी शख्स इस पर बात करना चाहे, अपना इजहार ख्याल करना चाहे, तो वो ज़रूर करे और बताए कि हम इससे कैसे निकलें। मतलब हम एक ऐसे फितना गिरी में कहूँगा, क्योंकि फितने के लफ्ज़ तो किसी एक के लिए होगा, हम इसमें फंस गए, कैसे निकलें? मतलब रोज़गार के लिए परेशान हों, या मुल्क के मफादात के ऊपर परेशान हों, या उस बैरूनी साजिश को देखें, मतलब आपको समझ नहीं आएगा अगर आप दिल से गौर व फिक्र करेंगे कि वो क्या रहा। मैं यहाँ तनकीद किसी सियासी जमात पे नहीं करना चाहता, लेकिन एक सियासी जमात से मैं ये ज़रूर सोचता हूँ, सवाल करूँ कि भाई अक्टूबर में इलेक्शन है ना, फिर इतनी जल्दी क्या है? और इससे पहले बहुत सारे सियासतदान जेल गए, आप ये बताएं, मुल्क बदर भी हुए हैं, फांसी भी चढ़े, लेकिन किसी ने इस तरह से कभी अवामी इमलाक को या अफवाज पाकिस्तान की इमलाक को या कायद आज़म की रेजिडेंसी को आग नहीं लगाई? तो ये क्या है और ये कैसे चलता रहेगा? और इन सबको अगर आप मईशत से जोड़ दें, क्योंकि देखें आप सब कुछ हासिल कर लें, चलें इक्तदार भी दे दें, जिसको चाहिए वो ले लें, लेकिन अगर मईशत ही नहीं है, लोग पाकिस्तान आना ही नहीं चाहते, पाकिस्तान में लोग ये समझते हैं कि यहाँ खतरात हैं, यहाँ इस्तेकाम नहीं है, तो मैं नहीं समझता कि पाकिस्तान की मईशत ऊपर जाएगी। मैं पूरे अमेरिका में 4 शहरों में पाकिस्तानी जो कम्युनिटी थी, उन्होंने मेरे एजाज़ में डिनर रखे, सभी परेशान थे। मैंने सबसे कहा कि हमें डोनेशन नहीं चाहिए, इस बार हमें इन्वेस्टमेंट चाहिए। उन्होंने कहा इन्वेस्टमेंट के लिए साजगार माहौल ही नहीं है आपके पास। तो अगर माहौल नहीं है और अगर लोग परेशान हाल हैं, लोग ये सोच रहे हैं कि हमें इस मुल्क से चले जाना बेहतर है, अगर कोई साहिब हैसियत है तो वो सोचता है कि मैं दुबई चला जाऊं, कोई कहता है मैं तुर्किया चला जाऊं, तो ये मुल्क कैसे चलेगा, कौन चलाएगा? जो चला रहे हैं वो भी महफूज ना हो, जो रह रहे हैं वो भी महफूज ना हो, तो ये फिक्रिया है, एक लम्हे फिक्रिया है। तो आज हम डिस्कशन भी करें, आपकी एडवाइज़ भी लें, और फिर उसके इख्तिताम पर हम सभी लोग मिलकर दुआ भी करें इस मुल्क के इस्तेकाम के लिए, सियासी इस्तेकाम के लिए भी, माशी इस्तेकाम के लिए भी, और अपने इस पाकिस्तान के लिए और इसके आने वाले फ्यूचर के लिए और अपने आने वाले बच्चों के लिए। क्योंकि इन हालात में जब हम जो मैच्योर हैं वो परेशान हैं, तो जो आने वाले बच्चे हैं, जो आज 12 साल के हैं, कल 20 साल के होंगे, तो वो क्या करेंगे इस मुल्क के अंदर? तो ये एक सवाल भी है और दरख्वास्त भी है कि इसके ऊपर हम अपनी अपनी राय भी दें और ये भी सोचें कि कैसे चलेगा ये पाकिस्तान इन हालात में, जब कोई एक दूसरे को बर्दाश्त करने के लिए तैयार नहीं, सब एक दूसरे के दस्ते गिरेबा हो रहे हैं, और मकासद कुछ भी हो लेकिन नुकसान इस मेरे प्यारे वतन का हो रहा है। तो मैं यही चाहूँगा कि आप लोग बात करें। शुक्रिया, बहुत शुक्रिया। अब हम जितने भी हमारे मुख्तलिफ मसाइल की शख्सियात है, वो भी हमारे साथ यहाँ खुशी फरमा है, मुख्तलिफ मसाइल के शख्सियात भी हमारे घर में खुशी फरमा है। तो इन शाम किया, बहुत शुक्रिया आपका। और आपने जब से आपको अमल बने हैं, जिस दिन से
کراچی کے لیے، کراچی کے عوام کے لیے جو آپ نے خدمات انجام دیے ہیں، جو آپ نے مختلف منصوبے شروع کیے ہیں، اللہ آپ کو بہت برکتوں سے نوازے، ترقیوں سے نوازے۔ آج ہماری اس نشست کے لیے اہم امتیاز یہ بھی ہے کہ آج مختلف اقلیتوں کے جو ذمہ دار حضرات ہیں وہ یہاں تشریف کرتے ہیں، مختلف مقاتب فکر کے تمام حضرات یہاں تشریف کرتے ہیں۔ میں سمجھتا ہوں کہ بہت عام موقع ہے اور قطعی طور پہ یہ سیاسی اجلاس نہیں ہے، یہ ایسا اجلاس ہے جس میں ہمارے ملک کی سلامتی اور بقا کا تعلق ہے اور ہماری نسلوں کی حفاظت سے تعلق ہے اس اجلاس کا، اور جس طریقے سے ہماری سلامتی خطرے میں ہے، ہمارے ملک کی ہر چیز دعوے پہ لگی ہوئی ہے، ایسے موقع پہ اتنے سارے لوگوں کا اکٹھا ہونا ایک جگہ پر بظاہر خود ہی بہت بڑی بات ہے۔ اقلیتوں کے حوالے سے میں ایک حدیث پیش کرتا ہوں مثالی خدمت میں، تاکہ اس سے اندازہ ہو جائے کہ ہمارے دین میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اقلیتوں کی جان مال عزت کے تحفظ پر کتنی تاکید فرمائی ہے۔ فرمایا کہ جو آدمی اقلیتوں کے حقوق ضائع کرے، ان کی جان مال کو نقصان پہنچائے، اس کا مقدمہ قیامت کے دن میں خود لڑوں گا۔ یہ کتنی بڑی بات ہے۔ ابو بصر رضی اللہ عنہ، ٹھیک ہے، جنرل غلطی بھی کرتے ہیں، سیاستدان بھی غلطی کرتے ہیں، غلط پالیسیاں بناتے ہیں، بعض لوگ کرپشن بھی کر لیتے ہوں گے، بہت ساری چیزیں ہوتی ہیں، اور یہ کہا جاتا تھا کہ ہم فوج کے خلاف نہیں ہیں، ہم جنرلوں کے خلاف ہیں، لیکن جس طریقے سے شہداء کی یادگاروں کو نشانہ بنایا گیا، جس طریقے سے کمانڈر کور کمانڈر کے گھروں پہ، جی ایچ کو پہ، اور جس طریقے سے، تو اس سے معلوم ہوا کہ ان نوجوانوں کے دلوں میں پاکستان سے، پاکستان کے ایٹمی پروگرام سے، پاکستان کی سلامتی سے نفرت بٹھا دی گئی ہے۔ تو اس چیز کو ہمیں دیکھنا ہوگا، اور بہت اس کو تو میں یہ کر رہا ہوں کہ میں اس بات کو بار بار دہراتا ہوں اور آپ کے سامنے پھر دہراتا ہوں کہ ہم جب عالم اسلام کی تاریخ کو جب میں پڑھتا ہوں تو اس قسم کی فوجی طاقت جو اللہ نے ہمیں عطا فرمائی ہے، ایٹمی حوالے سے، نظم و ضبط کے حوالے سے، ڈسپلن کے حوالے سے، یونٹی آف کمانڈ کے حوالے سے، ٹیکنالوجی کے حوالے سے، ٹریننگ کے حوالے سے، اس کی مثال 1000 سال میں نہیں ملتی، ہمیں اس کی قدر کرنی چاہیے۔ اگر اس قسم کی طاقتیں پہلے ہوتی تو ہمیں نقصان نہ ہوتا۔ ہم نے 71 جنگ بھی اپنے شور میں دیکھی، پل ٹوٹا ہو بھی دیکھا، بہت ساری یہاں عصبیت والی بھی جنگیں دیکھی ہیں، لسانیت والی بھی، فرقہ واریت والی بھی، لیکن یہ کچھ نہیں ہوا، یہ پہلی دفعہ ہوا ہے، تو ہمارے آگے کھولنی چاہیے۔ اور اس موقع پہ میں یہ درخواست کروں گا جتنی بھی لیڈرشپ ہے ہماری، چاہے وہ سیاسی ہو، فوجی ہو، دوسری ہو، سب کو مل کر غور کرنا چاہیے اور یقینی طور پہ راستے نکلیں گے، اور اپنی جو مشترکہ چیزیں ہیں، جو اس ملک کی سلامتی کے پلر ہیں، وہ ہماری ریڈ لائن، شخصیات کا بھی ریڈ لائن نہیں ہوتی، ملک اور ملک کی جو اہم چیزیں ہوتی ہیں، ریاست، ریاست کی بہت بڑی اہمیت ہے، ریاست کے ہمارے یہاں نبوت کے بعد سب سے بڑا درجہ ریاست کی اجتماعیت کا ہے، یہ ہمیں پتہ ہونا چاہیے۔ یہی وجہ ہے کہ اگر حکمران نیک و عادل ہو تو اس ملک میں جتنی نیکیاں ہو رہی ہوتی ہیں اس کا ثواب اس حکمران عادل کو، امام عادل کو ملتا ہے۔ اور حدیث میں آتا ہے کہ من رابط وراء المسلمین حارثا کان له اجر من خلفہ، سب کا ثواب اس پہرے دار اور محافظ کو ملے گا۔ تو جو ہماری افواج محاذوں پہ ہیں، سرحدوں پہ ہیں، جہاں جہاں وہ پہرہ دے رہی ہیں، ان کو تو ہماری نیکیوں کا ثواب بھی ہمیں مل رہا۔ اور ابن تیمیہ رحمۃ اللہ علیہ نے فرمایا ستون سنۃ من امام جاہل خیر من لیلۃ واحدۃ بلا سلطان، کہ ظالم بادشاہ ہو لیکن مسلمانوں کا اجتماعی نظم ہو تو اس کے 60 سال، ظالم بادشاہ کے 60 سال اس ایک رات سے بہتر ہے جس میں مسلمانوں پر کوئی اجتماعی نظم نہ ہو، وہ خانہ جنگی ہو جائے، وہ ہار بھی ملے۔ ہم اپنی آنکھوں سے دیکھ رہے ہیں کہ لیبیا میں کیا ہوا، عراق میں کیا ہوا، شام میں کیا ہوا، ابھی سوڈان میں کیا چل رہا ہے، یمن میں، مختلف علاقوں میں، تو اس کو سب کو دیکھتے ہوئے بھی اگر ہم چشم پوشی کریں گے تو میرے خیال میں جن لوگوں نے یہ حملے کیے ہیں اس سے بڑے ہم مجرم ہوں گے۔ تو ہم لوگ اس پہ بیٹھنا چاہیے۔ میں گورنر صاحب کو، ان کی پوری ٹیم کو، ڈاکٹر سیف الرحمان صاحب کو بہت میں پیش کرتا ہوں اس موقع پر، بھی انہوں نے ماشاء اللہ حاصل کی، اللہ بہت زیادہ عطا فرمائے،
बहुत शुक्रिया बहुत शुक्रिया। मेरी तमाम इसके बाद स्पीकर साहबान को मेरी रियासत से रिक्वेस्ट आपसे 5 मिनट में मुकम्मल कर लें क्योंकि काफ़ी मा करके ये साबित कर दिया और तमाम मज़ाहिब और अदियान के लोगों ने यहाँ पर आकर भी ये साबित कर दिया कि हम मुल्क पाकिस्तान के लिए मुत्तहिद हैं। और गवर्नर साहब ने जिस तरह हमेशा की तरह लोगों के दिलों में जो मायूसियाँ थीं रमज़ानुल मुबारक के अंदर आपने देखा कि लोगों के चेहरों पर किस तरह मुस्कुराहटें बखेरी, लोगों के दिल जीते, और इसी तरीके से अब इस नाजुक सूरत हाल के अंदर भी गवर्नर साहब ने ये मुनासिब समझा कि सबसे पहले ये दुआया तकरीब के उन्वान से मुल्क पाकिस्तान के इस्तेहकाम के लिए उलमा को और तमाम मज़ाहिब और अदियान के लोगों को जमा करके उनसे तजावीज़ ली जाएँ और दुआएं करवाई जाएं कि किस तरह हम मुल्क इस मुल्क व मिल्लत के लिए हम मुत्तहिद हो सकते हैं। तो इसके लिए मैं गवर्नर साहब का और उनकी टीम का डॉक्टर सैफुर्रहमान साहब का शुक्रिया अदा करता हूं। मैं चंद बातें आपके सामने रखना चाहूंगा, उसमें से कुछ तजावीज़ भी हैं। सबसे पहले तो मैं कुरान की आयत आपके सामने पेश करूँगा, वला तनाज़ऊ फतफ़शलू वतज़हब रीहुकुम वस्बिरू सदक़ल्लाहुल अज़ीम, कि अल्लाह ताला ने कलाम पाक में फरमाया कि जब आप लोग आपस में तनाज़ुआत का शिकार हो जाएंगे, लड़ने झगड़ने लगेंगे, तो आपके अंदर से आपकी हवा निकल जाएगी, आपकी ताकत ख़त्म हो जाएगी, आप कमज़ोर हो जाएंगे। तो ये जो मुल्क पाकिस्तान की जो सूरत हाल है, आपस में दस्तो गिरेबा हैं और आपस में लड़ रहे हैं, इस हवाले से मैं ये आयत आपके सामने रखना चाहूँगा, खुदारा हम अपने आप को मजबूत करें। तो ये तकरीब रखी गई है कि दुआया तकरीब, इस पर हदीस शरीफ में आता है हम अल्लाह के सामने गिड़गिड़ाएँ रोएं कि या अल्लाह तू आप हमारी इस इन हालात को बेहतर फरमा, तो इन दुआओं। तीसरी बात यह है कि मैं गवर्नर साहब से गुजारिश करूँगा कि मोहतरम जनाब गवर्नर साहब मुज़ाकरात की कोई सूरत अदा पैदा फरमाएं, जैसा कि हमारे उस्ताद मोहतरम हर किसी को कॉम्प्रोमाइज़ करके बैठना पड़ेगा, तो इस हवाले से आपसे है कि वो खैरख्वाना और नासिहाना अंदाज का रोल, ये जो हालात अभी 2-3 दिनों के अंदर पैदा किए गए, इस हवाले से आरों में तोड़ फोड़ की गई और अमलाक को नुकसान पहुँचाया गया, और वो इंसान याद रहेगा कि जिसने इत्तेहाद और इत्तेफाक़ की कोशिश की, हम इस मुल्क को मिल्लत के लिए मुत्तहिद हो जाएं और बाहमी इत्तेहाद और इत्तेफाक़ की कोशिश करें। और उसके साथ साथ मैं ये भी कहना चाहूँगा कि देखिए, मसीह खुदावंद के जिंदा और जलाली नाम में आप सबकी सलामती हो। ही है, हम सब पाकिस्तानी हैं, पाकिस्तान से प्यार करते हैं, पाकिस्तान है तो हम सब हैं। हम इन दिनों में जो वाकयात हुए हैं, तमाम मसीही कौम की तरफ से और तमाम चर्चेस की तरफ से इसकी मज़म्मत करते हैं, क्योंकि ये हमारे लिए कोई अच्छा मैसेज नहीं गया। सियासत अपनी जगह पर है, लेकिन जब आप अपने घर को, अपने मुल्क को नुकसान पहुंचाते हैं तो अपने आप को नुकसान पहुंचाते हैं। तो हम गवर्नर साहब को ये यकीन दिलाते बयान और इजहार के लिए, अल्लज़ी अत्तामहुम मिन जूह व आमनहुम मिन खौफ, कि वो ज़ात है जो आपको भूखे होते हैं तो खाना खिलाती है और आपको अमन व सुकून के साथ ज़िंदा रहना फराहम करती है। आपके आइन में लिखा हुआ है कि हम अल्लाह ताला की तरफ से उसकी नियाबत के अंदर इस अर्ज़ पाकिस्तान को इस आइन के तहत चलाएंगे। वो दो चीज़ों का हमसे तकाजा करता है। और कोई आपको ना सुन रहा हो तो आपके पास एहतजाज के अलावा कोई दूसरा रास्ता नहीं होता, मगर वो एहतजाज पुर अमन होना चाहिए, पुर तशद्दुद नहीं। बड़े से बड़े इस मुल्क में एहतजाजात हुए मगर पुर अमन हुए, कुछ मसला नहीं हुआ। मगर ये अनोखा
एहतजाज हुआ कि जिसने पूरी पाकिस्तान की नज़रियाती जड़ों को हिला के रख दिया, क्योंकि दो इदारे इस मुल्क के इस्तेहकाम के ज़मीन हैं, एक अदलिया और एक फ़ौज। आज अफवाज पाकिस्तान पर हमला हो रहा है, उसके बाद अगर कोई उठेगा वो अदलिया पे हमला करेगा तो आपके पास बचेगा क्या? सियासी जमातें हमेशा से एक दूसरे के ख़िलाफ़ दस्तोगिरेबान रहीं, तो इन्हीं दो जगह से उनको बैठा कर समझा कर मुल्क को सीधे ट्रैक पर चलाया, मगर बदकिस्मती से हमने आज़ाद खैबी इस मरहले से नहीं गुजरा जिसका सास मरहले से पाकिस्तान गुजर रहा है। और मैं ये समझता हूँ कि कभी पाकिस्तान में ऐसे हालात बिरुनुमा नहीं हुए कि जो इस वक्त पाकिस्तान को हालात दरपेश हैं, जहाँ सियासी माशी और मुख्तलिफ बहरान पाकिस्तान में मौजूद है, वहाँ इस तरह के इकदामात से मुल्क तरक्की की इशारा पर गामजन होने के बजाय मज़ीद तनज़ुली और तबाही की तरफ जाएगा। लिहाजा सियासतदान भी पढ़े लिखे हैं, सियासत करने वाले जो सियासत मदार हैं वो भी पढ़े लिखे हैं। इस तरह के इकदाम से मुल्क न तरक्की कर सकता है, न मुल्क तरक्की की इशारा पर गामजन हो सकता है। ये गुज़िश्ता दिनों जो वाक़यात रोनुमा हुए वाक़ई काबिल मज़म्मत हैं। इन वाक़यात की जितनी मज़म्मत की जाए कम है, और शर्मनाक वाक़यात हैं। आप इंडिया के चैनल उठाकर देख लीजिए, दूसरे ममालिक के चैनल उठाकर देख लीजिए, किस तरह हज़ासराई हो रही है, किस तरह से पाकिस्तान के चेहरे को खराब। आज पाकिस्तान को इस टॉलरेंस की, इस हिकमत की, इस हौसले की ज़रूरत है। बहसियत पाकिस्तानी शहरी हम समझते हैं कि हमारा वतन अज़ीज़ इस वक्त जिस चैलेंज को फ़ेस कर रहा है, उसमें हम भी उसी तरह अफसरदा भी हैं, परेशान भी हैं, और हम अपने अकाबरीन से ये उम्मीद भी लगा बैठे हैं कि पाकिस्तान को इस वक्त इत्तेहाद की ज़रूरत है, एक दूसरे को कबूल करने की ज़रूरत है, एक दूसरे को स्पेस देने की ज़रूरत है, एक दूसरे के ओपिनियन को ऑनेस्ट रेस्पेक्ट करने की ज़रूरत है। जो कुछ दिनों में आज हम सबको इस कराची शहर में एक प्लेटफार्म पर इकट्ठा किया, और मैं समझता हूं कि जो गवर्नर साहब ने किरदार अदा किया है, जब से गवर्नर साहब को ये मनसब मिला है सिंध के गवर्नर का, तो मैं समझता हूं कि जिस तरह आवाम में और आम पब्लिक में इनकी जिस तरह मकबूलियत हुई है, गवर्नर साहब बहुत अरसे से सोशली भी इस कराची शहर के लिए काफ़ी सारी इनकी खिदमतें, मैं इनको काफ़ी अरसे से जानता हूं और देखता हूं इस कराची सिटी में, लेकिन जब से इन्होंने गवर्नर का मनसब संभाला है हमें इनसे बहुत उम्मीदें थी और हैं भी, और इन्होंने आवाम में बहुत पज़ीराई हासिल की। हम इनके बहुत पाकिस्तान में बसने वाली और इस कराची शहर में बसने वाली सिख बरादरी की जानिब से शुक्रगुजार हैं कि जिन्होंने आज एक फूलों का गुलदस्ता, जो हमारे पाकिस्तान का ये गुलदस्ता है जिसमें सिख भी हैं, हिंदू भी हैं, क्रिश्चियन भी हैं, और हमारे मुसलमान भाई भी हैं, और तमाम मजाहिब और मकातिब फ़िक्र के लोग, तमाम मज़हबी अकलियतें। गवर्नर साहब आपने बहुत बड़ा आज रोल प्ले किया है, और इस कराची शहर में मैं समझता हूं कि ऐसी कभी कॉन्फ्रेंस हमारे तमाम अकलियती रहनुमा यहां पर मौजूद हैं हो चुके हैं कि ये मजबूत इदारा भी महफूज नहीं नज़र आता। तो इसमें मैं दो तीन तजावीज़ देना चाहता हूं। सबसे पहले तो एक मुफ्ती साहब ने बात भी की है, ये जो बेलगाम इफरीत है सोशल मीडिया, एक अरसे से इस मुल्क के अंदर फ़िरकावारियत और सियासी गहमा गहमी और बेशुमार तूफ़ान उठे, फितने उठे, उसकी पुश्त पर यही सोशल मीडिया बेलगाम मीडिया है।
अच्छा, अब बड़े बड़े मुल्क हैं, बड़ी बड़ी रियासतें हैं, वहाँ ऐसे हालात क्यों नहीं पैदा होते? यकीनन एक तो कानून साजी है और दूसरा मजबूत वहाँ कोई उस पर डंडा होता है। हमारे इस मुल्क में छोटे छोटे कामों पर तो कानून साजी है। बहुत कम बोलूँगा। रब्बना आतेना फिद दुनिया हसनत व फिल आखिरत हसनत वकना अजाबन नार, ये जुमला हमारे जोलिनस डॉक्टर सैयदना आली कदर मुफद्दल सैफुद्दीन साहब का, कि आप ये ज़मीन जहाँ आप रहते हैं, जहाँ आप हो, वो ज़मीन आपकी माँ है, जो माँ ने आपको 9 महीने अपने पेट में सींचा है, और हमको जाना जिस ज़मीन में है वो हमारी माँ है। हमने अगर इस ज़मीन से वफा ना की तो फिर हमने अपनी माँ से भी वफा ना की। तो ये जुमला एक जुमला है जो हमारी प्रीचिंग है जॉलिनस की और टीचिंग है। मैं गवर्नर साहब की तारीफ नहीं करूँगा यहाँ आज, वो तारीफ़ ये है कि वो हमको सबको जमा करके अब आए हैं। अभी उनके जेट लैग है, वो अमेरिका में थे, दिन रात का अलग फ़र्क था, और उन्होंने फौरन ये इनिशिएटिव लिया कि हम सबको यहाँ पे गुलदस्ता जो उन्होंने जमा किया यहाँ पे, ये गुलदस्ता है कराची का, सिंध का, पाकिस्तान का, और वो गुलदस्ता हम मिलके ये फ़ज़ा में खुशबू फैला सकते हैं। हम अपने अपने तई जो भी काम जितना का आपने यहाँ सजाया, और आज ये बैनुल मज़ाहिब व बैनुल मसालिक का, मजहबी रहनुमाओं का, जय्यद उलमाए किराम का, ये इस जो पिछले 2 दिन के अंदर जो पाकिस्तान के जो हालात, उसको हम उसकी सख्त तरीन अल्फाज में शदीद मुजम्मत करते हैं। और मैं यहाँ ये बात याद दिलाता चलूँ कि हमें वो पाकिस्तान भी याद है जब पैगाम पाकिस्तान नहीं आया था, जब पैगाम पाकिस्तान का नैरेटिव आया, बयानिया आया, उसने पाकिस्तान के अंदर अमन अमान को बरकरार रख दिया। ये वही पाकिस्तान मज़ाहिब, तमाम मजहबी मज़ाहिब के मानने वाले अपनी मजहबी आज़ादी के साथ, पाकिस्तान वो वाहिद मुल्क है जो मजहबी आज़ादी देता है। अल्हम्दुलिल्लाह यहाँ पर हमारे साथ इस वक्त तमाम मेरी जो इंटरफेथ कमीशन फॉर पीस एंड हारमोनी के तमाम बोर्ड मेंबर्स यहाँ मौजूद हैं। मैं उन सब की नुमाइंदगी करते हुए बहसियत भाई कम्युनिटी, पारसी कम्युनिटी के होते हुए, मैं ये आपसे गुजारिश करूँगा कि हम सब मिलजुल कर इस वतन अजीज पाकिस्तान की सालमियत और उसकी बका के लिए अपने इंशाल्लाह दामे दिर में सुखने अपनी जान के साथ, अपनी माल के साथ इस पाकिस्तान को बचाएंगे। पाकिस्तान बनाया था हमारे बड़ों ने, हम सब मिलजुल कर पाकिस्तान को बचाएंगे इंशाल्लाह। पाकिस्तान जिंदाबाद। बहुत बहुत शुक्रिया। और मैं दरख्वास्त करूंगा मुफ्ती अनस साहब से और आप सबसे गुजारिश करूंगा। काफरों की मजम्मत तो किया करते थे, लेकिन जब बदर का मौका हुआ तो उस वक्त मजम्मत नहीं मरम्मत की थी। अब ज़रूरत है हमें इस बात की, जो पाकिस्तान को तोड़ना चाह रहे हैं, साजिशें कर रहे हैं, उन दहशत गर्दों की सिर्फ मजम्मत ही पर हमने इक्तफा नहीं करना, बल्कि उनकी मरम्मत करनी है। और मुझे उम्मीद है कि आप सब इस बात से इत्तेफाक करेंगे। बहुत बहुत शुक्रिया। है कि हमारा जो सबसे बड़ा नुकसान हुआ है वो हमारा करिकुलम है, जो हम बच्चों को पढ़ा रहे हैं वो हमारा सबसे बड़ा नुकसान हुआ है। हमने 2014 में आपसे पहले भी रिक्वेस्ट की थी, अब भी करूं, कि मसाके मदीना को निसाब का हिस्सा बनाया जाए, ताकि लोगों को पता चले कि मसाके मदीना है क्या। हम पाकिस्तान बनने से पहले भी मसाके मदीना का नाम सोच पढ़ रहे थे, लिख रहे थे। पाकिस्तान बनने के 75 साल बाद भी लोग मसाके मदीना का नाम लेते हैं, लेकिन मसाके मदीना को निसाब का हिस्सा नहीं बनाते। मेरी पूरी कॉन्फ्रेंस से गुजारिश है कि ये सुप्रीम कोर्ट का ऑर्डर भी है, गवर्नर साहब से रिक्वेस्ट भी की है कि इसे जो है निसाब का हिस्सा बनाया जाए। ये जिस तरीके की पाकिस्तान में साजिशें हो रही हैं, मसाके मदीना ही उसका वाहिद इलाज है, और वह मसाके मदीना ही उनकी तरबियत है आने वाले वक्त की, तो इसे निसाब का हिस्सा बनाया जाए। बहुत बहुत शुक्रिया। थैंक यू सर। शफकत साहब, बड़ा मेहरबानी सर। जब तक हम सलूशन ना दें तब तक हमारी गुफ्तगू जो है वो मुकम्मल नहीं होती। तो यहाँ पर जितने भी मामलात हम देख रहे हैं गुज़श्ता चंद दिनों में, उसमें जो एक बात सबसे सामने नज़र आई है वो ज़ीरो टॉलरेंस है। हमारी पाकिस्तानी कम्युनिटी की मैं बात कर रहा हूँ, और उससे पहले कि मैं पाकिस्तानी कम्युनिटी की बात करूँ, एक मेरी गुजारिश है कि तारुफ में हम अक्सर
जब अकलियती विंग्स से तारुफ करवाते हैं तो हम मसीही बरादरियाँ दूसरा तीसरा कहते हैं, हमें बहैसियत पाकिस्तानी सिर्फ अगर मुझे शफकत गिल कहा जाए तो दैट्स गुड इनफ, और ऐसा ही होना चाहिए सबके साथ। मैं ये कहूँगा कि ज़ीरो टॉलरेंस जो है ये एक बहुत ही मेन रीज़न है हम इस इश्तियाल अंगेज़ी का जो हम इस गुजरे, और आमदुन्नास की जो इस वक्त पल्स है उसको समझने की ज़रूरत है कि ये हालात इस तरह के पैदा क्यों हो रहे हैं। अगर यहाँ आके सिर्फ हमने तारीफ़ें ही करनी हैं और यहाँ आके हमने कसीदे ही पढ़ने हैं तो मेरे ख़्याल से आवाम की पल्स अगर हम नहीं समझेंगे इन मसाइल का हल कभी नहीं निकलेगा। सबसे पहली चीज़ ये है कि हमें बहैसियत कौम सच बोलना अब शुरू कर देना चाहिए, क्योंकि झूठ एक हद तक के तो चलता है लेकिन जब आपका अपनी शख्सियत का तासुर ये कायम हो जाए और अगर किसी इदारे का ये तासुर और तमाम ही लोगों का तहे दिल से तहे अता गहराइयों से शुक्रिया अदा करता हूँ कि आप सब आए और अपने अपने ख्यालात का इजहार किया। जो मजमूई तौर पर मुझे बात समझ आई है कि आज की ये जो दुआइया कॉन्फ्रेंस है वो के दुआ भी होना बाकी है और इंशाल्लाह ताला उस दुआ का असर भी होगा और अल्लाह ताला पाकिस्तान में इस्तेकाम भी लाएगा, लेकिन दो तीन बातें हैं जो मुझे लगता है कि उस पर हमें ये बात, क्योंकि मीडिया यहाँ सारा मौजूद है तो जो हुकूमत वक्त है वज़ीर आज़म पाकिस्तान से मैं ये ज़रूर अपील करूँगा आज की इस मजमूई बात के बाद कि अगर सियासत है तो सियासत का तो सभी को हक है और एहतजाज का भी हक है, लेकिन अगर दहशतगर्दी है तो मैं समझता हूँ कि इसका फ़ैसला हुकूमत वक्त फौरी तौर पे करे, एक जुडिशल कमीशन बनाया जाए और या फिर ये फ़ैसला हुकूमत अपने लेवल पे करे कि अगर ये दहशतगर्दी है तो इन दहशतगर्दों को करार वाकई सज़ा देनी चाहिए, क्योंकि यहाँ ये भी बात की गई कि सिर्फ बातों से काम नहीं होगा बल्कि मरम्मत की जाए, तो मैं समझता हूँ कि ज़ाहिर है अगर दहशतगर्द हैं तो उनकी मरम्मत होना चाहिए और अगर सियासतदान हैं तो उनको तबलीग होनी चाहिए और उसके लिए उलमाए कराम से बड़ा और तमाम मज़ाहिब के लोगों से बड़ा दर और दरवाज़ा कोई नहीं है। तो मेरी यहाँ पर आए हुए तमाम ही रुफका से ये दरख्वास्त होगी कि चाहे वो हमारे मदरसे हों, मसाजिद हों, हमारे गुरुद्वारे हों, मंदिर हों या चर्चेस हों या तमाम जो लोग यहाँ बैठे हैं वो अपने अपने जगहों पर पाकिस्तान की सलामती की भी दुआ करिएगा और अपने लोगों को भी ये बताएं कि वो जो कुछ साजिश इस पाकिस्तान के ख़िलाफ़ हो रही है तो वो लोग इसका हिस्सा ना बने बल्कि पहले पाकिस्तान और एक पॉजिटिव पाकिस्तान का रोल अदा करें। यहाँ पर एक बात और भी की गई थी कि जो मदीना की रियासत का सिलेबस में डाला, निसाब में डाला जाए, मिसाक मदीना का वो डाला जाए तो वो अल्हम्दुलिल्लाह नोटिफाई हो चुका है और क्लास 8 से पूरे पाकिस्तान में और सिंध में भी वो सिलेबस में आ गया है अभी। तो ये मैंने कहा मैं आपको बता दूं कि आपका खुतबतुल हज्जतुल विदा अच्छा बहुत बड़ा एक वो है, अच्छा वो भी अल्हम्दुलिल्लाह इसमें शामिल हो चुका है। तो मैं समझता हूँ कि ये सारी चीज़ें हमें तरतीब और दर्ज देंगी कि हम पाकिस्तान में अच्छी और मुस्बत ज़िंदगी गुजार सकें। एक दफ़ा फिर मैं आप सबका शुक्रिया अदा करता हूँ और उम्मीद करता हूँ कि ये सिलसिला आगे भी जारी रहेगा, आपके इसी तरह के ख्यालात मशवरे मेरे लिए मुफीद होंगे और इस पाकिस्तान के लिए भी मुफीद होंगे, और मुझे ये भी कहा गया कि मैं अपना किरदार अदा करूँ तो इंशाल्लाह ताला मैं अपना किरदार ज़रूर अदा करूँगा इस पाकिस्तान के लिए और जो हो सका वो मैं ज़रूर करूँगा। अभी आखिरी में ये बात आई कि इस कॉन्फ्रेंस के साथ साथ क्योंकि इसमें तो चंद लोग ऐसे हैं जो दहशतगर्द भी हो सकते हैं, नासमझ भी हो सकते हैं, तो आपने ये राय दी
कि हम एक बड़े इज्तिमा का इनेकाद करें, तो 21 मई बरोज़ इतवार शाम 6 बजे कायदे आज़म मोहम्मद अली जिन्ना से इजहार यकजहती और अफवाज पाकिस्तान से यकजहती के लिए मज़ार कायद के ऊपर हमने एक इज्तिमा रखा है। जैसे आपने कहा कि वहाँ हम सब जमा होकर एक पॉजिटिव पाकिस्तान का दुनिया को मैसेज दें, पाकिस्तान के अंदर भी पाकिस्तान के बाहर भी। तो मैं यहाँ पर मौजूद तमाम ही साहिबीन से दरख्वास्त करूँगा, सामीन से, कि वो अपने अपने लोगों के साथ उस दिन 21 मई बरोज़ इतवार ज़रूर आए खराज अकीदत के लिए और आए पाकिस्तान, पॉजिटिव पाकिस्तान का एक सॉफ्ट इमेज देने के लिए मज़ार कायद पे 21 मई बरोज़ इतवार शाम 6 बजे। पाकिस्तान की हिफाजत फरमा या अरहमर रहीम, मुल्क पाकिस्तान को मुस्तहकम फरमा या अरहमर रहीम। जो जो मुल्क पाकिस्तान के ख़िलाफ़ साजिशें करने वाले हैं या अल्लाह उनकी साजिशों में उनको नाकाम फरमा या अरहमर रहीम। हासिदीन के हसद से, मुशरिकीन के शर से मुल्क पाकिस्तान की हिफाजत फरमा या अरहमर रहीम। या अल्लाह ये जो कॉन्फ्रेंस रखी गई है मुल्क पाकिस्तान के इस्तेहकाम के लिए, या अल्लाह हम दुआ करते हैं हमारे गवर्नर कमरान टीसूरी साहब, या अल्लाह उनके उनको सलामती अता फरमा, या अल्लाह उनकी इस मुल्क पाकिस्तान के लिए जो जद्दोजहद काविशें हैं उनको कबूल फरमा। या अरहमर रहीम, जिन जिन लोगों ने या अल्लाह दिल से खैरख्वाही पाकिस्तान है उसकी हिफाजत फरमा। या अल्लाह हमारे वहाँ या अरहमर रहीम हम सबको या अल्लाह मुल्क पाकिस्तान के इस्तेहकाम के लिए या साथ यहाँ जमा है कि किस तरह हम इस मुल्क पाकिस्तान को मजबूत करें और पूरी दुनिया के अंदर मुल्क पाकिस्तान के ये जो आज सुखी या अल्लाह या अरहमर रहीम, अगर उनके हक़ में हिदायत है तो हिदायत नसीब फरमा, हिदायत नहीं तो या अल्लाह उनको निशान इबरत बना दीजिए। या अरहमर रहीम हमारी दुआओं को अपने फजल व करम से कबूल व मंजूर फरमा। आमीन। सुभान रब्बिक रब्बिल इज्जत अम्मा यसिफून व सलामुन अलल मुरसलीन व अलहम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। बहुत अच्छा।